अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू औरंगी बर्ड्स। भाई आज आएँ लालू खेत की मार्केट का विज़िट करने। आज के क्या रेट है? 500 रुपये भाई। 500 रुपये बजरी के जी। और लोटिनो? लोटिनो 2000। लोटिनो 2000 रुपये। और पट्टे? पट्टे 1600 रुपये चल रहे, 1500 रुपये। अच्छा। और फिशर? फिशर 1200 रुपये। 1200 रुपये। नाम क्या है तुम्हारा? हमजा। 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 कॉन्टेक्ट नंबर बताओ। 0311 260 20 74। ठीक है हमजा भाई। ये लालू खेत की मार्केट में आए, आज भी यहाँ की यही सूरत हाल है कि पुलिस वाले मार्केट नहीं लगने दे रहे हैं। बहुत परेशानी है। काफ़ी लोगों का कारोबार इतवार के दिन जो ना इस बर्ड्स के काम से वाबस्ता है। हुकूमती अराकीन थोड़ा सा इस मसले के ऊपर नज़र षानी करें और इस मार्केट का मसला हल करें। जो बहुत से लोगों का यहाँ से रोटी रोज़गार चलता है संडे वाले दिन। भाई ये कितने का दे रहे हो कॉकटेल? भैया मेरी नहीं है। कितने का दे रहे हो? ये इसके 4 कुल के क्या है? 4 कोल इसमें मेरे ख्याल में नहीं होगा। इसमें पाइप पड़ेगा, स्प्लिट पड़ेगा, इनो देगा। अच्छा। 2-2 हज़ार रुपये पर पीस है। 2-2 हज़ार रुपये पर पीस है। और ये वाला जो है आपको 2,500 रुपये का पर पीस पड़ेगा। ये कौन सा है? ये भी इनो का स्प्लिट है, इसमें पाइप है। अच्छा। और ये गिरे के? गिरे के 2800 रुपये पेयर। 2800 रुपये का पेयर मांग रहे हो? ये पट्टे हैं ना ये? हाँ तकरीबन तैयार है। तैयार माल है। ये कितने में है गिरे वाले? गिरे की माली कितने की? नाम क्या है तुम्हारा? अनीस। अनीस। अनीफ। कॉन्टेक्ट नंबर नहीं है? 550। भाई कितने का दे रहे हो बच्चे? कितने का दे रहे हो? 450। 450 रुपये पट्टे हैं। और ये नीचे 15,000 रुपये का पेयर है। 3000 रुपये का पेयर है। 15,000 रुपये। 15,000 रुपये। क्या बोलते हैं इसको? मिट्टू। मिट्टू। ठीक। कितने का दे रहे हैं भाई ये कॉकटेल? 1700 का दाना है। 1700 रुपये का दाना। अच्छा। और लोटिनो? 2800 रुपये पियर। और ये बर्चिस? 700 का बड़ा। 700 रुपये का बड़ा पियर है। 400 का पट्टा है। अच्छा। नाम क्या है आपका? अफराज। कॉन्टेक्ट नंबर बताइए अपना। 0312 88 63611। ठीक है सर। कौन सा है सर ये? 6,000 रुपये। कितने का दे रहे हैं भाई ये अल्बिनो? हैं? भाई मेरे किसके हैं? तुम्हारे हैं? कितने का दे रहे हो अल्बिनो? भाई 10,000 रुपये का। 10,000 रुपये का पियर। एज क्या है इनकी? हाँ? कितनी उम्र है? पट्टा कौन सा है? तैयार है? पट्टा कौन सा है? इसमें पट्टे हैं। अस्सलाम वालेकुम। भाई ये ओगरोमो कितने का? ये लोटिनो को है 6,000 रुपये का एक पीस। लोटिनो को 6,000 रुपये का एक पीस। और दूसरे कौन से? नीचे DF है। कौन से हैं ये? DF कहलाता है। DF। ये कितने का दे रहे हैं? ये 5,000 का पेयर है। 5,000 रुपये का पियर है। ये पट्टे हैं या यंग है? ऊपर वाले पट्टे नीचे वाले यंग है। अच्छा। नाम क्या है आपका? तहजीब। तहजीब। कॉन्टेक्ट नंबर बताइए। 0300 2279 489। ठीक है तहजीब भाई। एक मिनट। किसके हैं सर? आपके हैं? क्या हिसाब है लोटिनो वाले दाना?
ये दोनों जोड़े लगा के भेज रहे हो, तेरे को चाहिए तो 8,000 रुपये के दे दूँगा। दे जोड़ कहाँ जोड़े कहाँ है? दोनों दाने 8,000 रुपये के दे दूँगा फाइनल। इसके साथ लगाए हुए सही मगर दोनों 8,000 रुपये का जोड़ा दे दो। 8,000 रुपये के दोनों दाने। एक पेलो ओगोरोमो है, पेलो ओगोरो नहीं रेसलिंग है, और एक लोटिनो है। 8,000 रुपये के दोनों दाने दे। और ये दूसरे वाले टीटी भी दाना यार, इनको वीडियो बनवा दे। टीटी भी दाना एग्जीबिशन था 3500 रुपये दाना। अच्छा, और ये लोटिनो? ये लोटिनो 2500 बोल रहा हूँ मैं, फाइनल 2200 में देना चाह रहा हूँ। और ये अल्बिनो? एल्पिनो का दाना है 7,000 रुपये का। और ये कनेरी? कनेरी का मांग रहा हूँ 7,000 रुपये जोड़े क्या। 7,000 रुपये जोड़े के? हाँ। और ये बिलू बसनाटा? बिलू पचनाडा 2200। नाम क्या है तुम्हारा? तेजाब नाम है। कॉन्टेक्ट नंबर? 0311 20 28 623। ठीक है सर। कंफर्म होगा। क्या मांग रहे हैं अस्सलामुअलैकुम, खैरियत से हैं? क्या मांग रहे हैं बजीज के? 600 रुपये पियर है। 600 रुपये पियर है। बच्चे हैं, फूल हैं, तैयार है बिल्कुल तैयार है। नाम क्या है आपका? जाहिद। मोबाइल नंबर बताइए। मोबाइल नंबर से क्या करेंगे? लोग ले लेते हैं ना, यहाँ बिक जाएंगे। पुलिस वाले तंग कर रहे हैं। यार मौलाना इनकी भी बना के लगाओ ना, लगाओ ना यार, इन लोगों की बना के नहीं लगाते तुम लोग। लगाते बोलते हैं वीडियो में। इन लोगों की बना के लगाओ। कितने का दे रहे हैं ये पियर? 22,000। क्या मांग रहे हैं गाड़ी के? 22,000 रुपये। तैयार हैं ये? कॉन्टेक्ट नंबर बताइए अपना। कॉन्टेक्ट नंबर बताओ। आ जाओ मूवी के आगे आओ, ये है हमारे कॉन्टेक्ट नंबर बताइए। अब मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है 0300 0300 22 22 60 60 821। 821। ठीक है सर। क्या मांग रहे हो? यार जाल रेट पूछ रहा हूँ, मूवी नहीं बना रहा मैं, एक्चुअली जाल रेट पूछ रहा हूँ आज का क्या है। वो आप ऐसी पूछ लेना। मैं उनकी नहीं बना रहा, उनकी बना रहा। जाल आज रोटी में क्या हिसाब ले रहे हैं भाई? उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। यहाँ भी काफ़ी सूरत हाल ख़राब है। तो मेरे चैनल और